अंधेरा को अंग्रेजी में डार्क कहते हैं, सामने को अंग्रेजी में फ्रंट कहते हैं, पीछे को अंग्रेजी में बैक कहते हैं, जीत को अंग्रेजी में विन कहते हैं, हार को अंग्रेजी में लॉस कहते हैं, भविष्य को अंग्रेजी में फ्यूचर कहते हैं, भूत को अंग्रेजी में पास्ट कहते हैं, लाभ को अंग्रेजी में प्रॉफिट कहते हैं, हानि को अंग्रेजी में लॉस कहते हैं, नया को अंग्रेजी में न्यू कहते हैं, पुराना को अंग्रेजी में ओल्ड कहते हैं, दायां को अंग्रेजी में राइट कहते हैं, बायां को अंग्रेजी में लेफ्ट कहते हैं, युवा को अंग्रेजी में यंग कहते हैं, बुढ़ापा को अंग्रेजी में ओल्ड एज कहते हैं, गर्म को अंग्रेजी में हॉट कहते हैं, ठंडा को अंग्रेजी में कोल्ड कहते हैं, आसान को अंग्रेजी में इजी कहते हैं, कठिन को अंग्रेजी में डिफिकल्ट कहते हैं, प्राप्त करना को अंग्रेजी में रिसीव कहते हैं, खुश को अंग्रेजी में हैप्पी कहते हैं, उदास को अंग्रेजी में सैड कहते हैं, अंदर को अंग्रेजी में इनसाइड कहते हैं, बाहर को अंग्रेजी में आउटसाइड कहते हैं, पतला को अंग्रेजी में थिन कहते हैं, मोटा को अंग्रेजी में फैट कहते हैं, खोलें को अंग्रेजी में ओपन कहते हैं, बंद करें को अंग्रेजी में क्लोज कहते हैं, मुस्कान को अंग्रेजी में स्माइल कहते हैं, पहले को अंग्रेजी में फर्स्ट कहते हैं, आखिरी को अंग्रेजी में लास्ट कहते हैं, आजादी को अंग्रेजी में फ्रीडम कहते हैं, गुलामी को अंग्रेजी में स्लेवरी कहते हैं, तेज को अंग्रेजी में फास्ट कहते हैं, धीरे को अंग्रेजी में स्लो कहते हैं, आगे को अंग्रेजी में फॉरवर्ड कहते हैं, पीछे को अंग्रेजी में बैकवर्ड कहते हैं, आधा को अंग्रेजी में हाफ कहते हैं, लंबा को अंग्रेजी में लॉन्ग कहते हैं, छोटा को अंग्रेजी में शॉर्ट कहते हैं, सस्ता को अंग्रेजी में चीप कहते हैं, महंगा को अंग्रेजी में एक्सपेंसिव कहते हैं, निकट को अंग्रेजी में क्लोज कहते हैं, दूर को अंग्रेजी में डिस्टेंट कहते हैं, चतुर को अंग्रेजी में स्मार्ट कहते हैं, मूर्ख को अंग्रेजी में स्टूपिड कहते हैं, दूर को अंग्रेजी में फार कहते हैं, पास को अंग्रेजी में नियर कहते हैं, अंदर को अंग्रेजी में इन कहते हैं, बाहर को अंग्रेजी में आउट कहते हैं, आनंद को अंग्रेजी में जॉय कहते हैं, दुख को अंग्रेजी में सॉरो कहते हैं, प्रमुख को अंग्रेजी में मेजर कहते हैं, छोटा को अंग्रेजी में माइनर कहते हैं, अधिक को अंग्रेजी में मोर कहते हैं, कम को अंग्रेजी में लेस कहते हैं, संकीर्ण को अंग्रेजी में नैरो कहते हैं, विस्तृत को अंग्रेजी में वाइड कहते हैं, शांति को अंग्रेजी में पीस कहते हैं, युद्ध को अंग्रेजी में वॉर कहते हैं, मीठा को अंग्रेजी में स्वीट कहते हैं, खट्टा को अंग्रेजी में सावर कहते हैं, छोटा को अंग्रेजी में जूनियर कहते हैं, बड़ा को अंग्रेजी में सीनियर कहते हैं, दंड देना को अंग्रेजी में पनिश कहते हैं, इनाम देना को अंग्रेजी में रिवॉर्ड कहते हैं, साहसी को अंग्रेजी में बोल्ड कहते हैं, सफलता को अंग्रेजी में सक्सेस कहते हैं, असफलता को अंग्रेजी में फेलियर कहते हैं, फरिश्ता को अंग्रेजी में एंजल कहते हैं, शैतान को अंग्रेजी में डेविल कहते हैं, आक्रमण को अंग्रेजी में अटैक कहते हैं, बचाव को अंग्रेजी में डिफेंड कहते हैं, दिन को अंग्रेजी में डे कहते हैं, रात को अंग्रेजी में नाइट कहते हैं,